हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल नॉलेज शेयरिंग पे। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट्स या लेटेस्ट वीडियोस हम अपलोड करेंगे वो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो आज हम डिस्कस करेंगे बोट्स एंड स्ट्रीम्स। इस टॉपिक पर मैं कुछ सीरीज ऑफ वीडियोस अपलोड करूंगा, जहां पर हम पहले इस बेसिक्स को हम देखेंगे। उसके बाद जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हम उसमें सॉफ्टवेयर ट्रिक्स को भी देखेंगे, कैसे हम कैलकुलेशंस को मिनिमाइज कर सकते हैं, वो ट्रिक्स कैसे निकली, उनकी डेरिवेशंस को भी हम देखेंगे, और हर ट्रिक के साथ हम कुछ रिलेटेड प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करेंगे। और एट द एंड ऑफ ईच वीडियो मैं आपको एक प्रॉब्लम दूंगा रिलेटेड टू दिस कॉन्सेप्ट, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, आप इस फिगर को देख लो और हम इस फिगर को डिस्क्राइब करते हैं कि बेसिकली कहना क्या चाहता है। आइस मेल्ट करती है माउंटेन पे, वो फिर वाटर में कन्वर्ट हो जाती है मेल्ट होने के बाद, फिर फाइनली वो अप हिल से डाउन हिल की तरफ फ्लो करती है, और आई वुड से ऊपरी इलाकों से वो ढलान वाले एरिया में वाटर आपकी फ्लो करती है, एंड फाइनली ये जाके वाटर ओशन या किसी सी में जाके मिल जाती है। तो ये जो वाटर फ्लो करती है रिवर में, किसके इफेक्ट के कारण फ्लो करती है? ऐसा कौन सा फोर्स एक्ट कर रहा होता है जिसके कारण वाटर फ्लो करती है? तो जो फोर्स होता है वो क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। गुरुत्वाकर्षण के कारण ही क्या होता है कि वाटर आपकी फ्लो करती है अप हिल से डाउन हिल की तरफ, और फाइनली जाके किसी ओशन या सी में जाके मिल जाती है। तो आपने देखा होगा कि जब हम छोटे होते थे तो बारिश के मौसम में हम क्या करते थे? एक कागज की बोट बनाते थे, और जो पानी जहां बह रही होती है वहां पर हम उस बोट को छोड़ देते थे। तो आप देखते होंगे कि वो बोट फाइनली उस वाटर के साथ साथ आगे मूव कर जाती थी। तो ये किसको दिखा? कि आपको दिखा। आपको दिख रहा है कि बोट क्या हुआ, पानी के साथ साथ आगे मूव कर रही है। फाइन। तो हम जब भी किसी मोशन को डिस्क्राइब करते हैं, हम हमेशा किसी फ्रेम ऑफ रेफरेंस के रेस्पेक्ट में बात करते हैं, या फिर किसी हम ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। ठीक। तो उस बोट को आप देख रहे थे कि बोट स्ट्रीम की जो स्पीड है उसके साथ मूव कर रही है। सिंस बोट की अपनी कोई स्पीड थी नहीं, उस कागज की बोट की तो कोई स्पीड थी नहीं अपनी विद रिस्पेक्ट टू स्टिल वाटर, लेकिन स्ट्रीम की स्पीड थी, जिस कारण से आपको दिखा कि वो जो बोट थी वो पानी के साथ साथ जा रही है। दैट मीन्स उस स्पीड ऑफ द बोट विद रिस्पेक्ट टू द ऑब्जर्वर क्या हुई? जो स्ट्रीम की स्पीड हो गई। फाइन। अब चलिए हम इस कॉन्सेप्ट को कैसे अप्लाई करेंगे यहां पर ही वो हम देखते हैं। तो चलिए हम देखते हैं अप स्ट्रीम स्पीड हम कैसे निकालेंगे और डाउन स्ट्रीम स्पीड कैसे निकालेंगे। ठीक है। तो देखिए हमारा ये बोट है, ये बोट की मान लीजिए स्पीड है इन स्टिल वाटर इज u किलोमीटर्स पर आवर। स्पीड ऑफ द स्ट्रीम आपकी क्या है? v किलोमीटर्स पर आवर। यहाँ मैंने u से डिनोट किया है, या देखिए p से डिनोट किया मैंने। तो इस केस में मान लीजिए पहला हम केस लेते हैं जिसमें आपकी बोट मूव कर रही है डाउन स्ट्रीम की तरफ। वाटर आपकी कैसे मूव करती है? अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम की तरफ मूव करती है। ठीक है। तो आपकी बोट भी किधर मूव कर रही है? डाउन स्ट्रीम की तरफ। दैट इज इट इज मूविंग अलोंग द फ्लो ऑफ वाटर। जिस डायरेक्शन में वाटर फ्लो कर रही है उसी डायरेक्शन में मूव कर रही है आपकी बोट। तो अब क्या होता है, सपोज ये आपकी बोट है, ये आपकी रिवर स्ट्रीम है। ठीक है। तो देखिए बोट की अपनी भी कुछ स्पीड है, फिर आपकी रिवर और स्ट्रीम की भी अपनी स्पीड है। तो ये स्ट्रीम क्या करेगा? इस बोट को आगे की तरफ धकेलेगा। आप देख रहे हैं आगे की तरफ धकेल रहा है। ठीक है। इसकी अपनी तो स्पीड है ही, साथ ही स्ट्रीम की भी स्पीड है, तो इसको धकेल रहा है आगे की तरफ बोट को। सो आपको जो स्पीड होगी बोट की डाउन स्ट्रीम की तरफ वो क्या होगी? इसकी जो अपनी स्पीड है विद रिस्पेक्ट टू स्टिल वाटर प्लस स्पीड ऑफ द स्ट्रीम हम करेंगे। ऐसा क्यों करते हैं वो समझिए। देखिए बोट की स्पीड आपकी स्टिल वाटर के रिस्पेक्ट में क्या होगी? u है। सिमिलरली वाटर की और जो स्ट्रीम की स्पीड है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड फ्रेम ऑफ रेफरेंस वो क्या है? v किलोमीटर्स पर आवर। तो बोट की जो स्पीड होगी ग्राउंड के फ्रेम ऑफ रेफरेंस के रिस्पेक्ट में वो क्या होगी? बोट की अपनी जो स्पीड है प्लस जो वाटर की स्पीड है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो फाइनली जो बोट की स्पीड होगी विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड फ्रेम ऑफ रेफरेंस विच इज ऑल्सो नोन एज द स्पीड ऑफ द बोट इन डाउन स्ट्रीम, वो क्या होगी? u प्लस v होगी। देखिए स्पीड ऑफ बोट इन डाउन स्ट्रीम वो क्या हुई? आपकी जो बोट की स्पीड हुई विद रिस्पेक्ट टू स्टिल वाटर विच इज u प्लस स्पीड ऑफ द स्ट्रीम v। सो ये आपकी क्या होगी? स्पीड ऑफ द बोट इन डाउन स्ट्रीम। ठीक है। सो चलिए इसको मैं a से डिनोट कर रहा हूं। ठीक है। सो अब हम देखते हैं जब बोट मूव करेगी अप स्ट्रीम की तरफ, दैट मीन्स जब बोट किधर जा रही है? टुवर्ड्स द सोर्स की तरफ जा रही है, जहां से पानी आ रही है उस डायरेक्शन में ही बोट मूव कर रही है। तो आप देख रहे होंगे कि ये जो हमारा बोट है उसकी स्पीड मान लीजिए u किलोमीटर्स पर आवर है। ठीक है। तो अब बोट इस डायरेक्शन में जा रही है, स्ट्रीम आपका इस डायरेक्शन में आ रहा है,
तो स्ट्रीम क्या करेगा, इस बोट को धकेलेगा पीछे की तरफ, लेकिन बोट की जो स्पीड है वो स्ट्रीम की स्पीड से ज्यादा है, जिस कारण से बोट क्या कर लेगा, ओवरकम कर लेगा जो रेजिस्टेंस अप्लाई कर रहा है स्ट्रीम। तो फाइनली जो बोट की स्पीड जो होगी इन अपस्ट्रीम डायरेक्शन वो क्या होगी, बोट की अपनी जो स्पीड है स्टिल वाटर के रिस्पेक्ट में माइनस हम करेंगे जो स्ट्रीम की स्पीड है, स्पीड ऑफ बोट इन अपस्ट्रीम क्या होगी, is given by u minus v किलोमीटर्स पर आवर। इसको मैं b से डिनोट कर रहा हूं, ठीक है, b किलोमीटर पर आवर से डिनोट कर रहा हूं। मैंने स्पीड ऑफ बोट इन डाउनस्ट्रीम को a से डिनोट किया, इसे मैं b से डिनोट कर रहा हूं। अब हम देखेंगे कि हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन सा मेथड से, कौन कौन से टाइप्स के प्रॉब्लम्स आते हैं, वो हम कैसे अप्लाई करेंगे वो देखेंगे।